इन दिनों आईपीएल के सभी मैचेस में एक रोबोडॉग काफी ज्यादा नजर आ रहा है, जो कि सभी प्लेयर्स के पास जाकर उनके साथ मस्ती भी कर रहा है। लेकिन सवाल यह है कि आखिर इस रोबोडॉग का काम क्या है और इसकी एक्चुअल में प्राइस कितनी है। तो भैया देखिए, ये रोबोडॉग आईपीएल 2025 में ब्रॉडकास्टिंग का हिस्सा है, जिसमें कई सारे कैमरास लगे हैं जो कि मैच के यूनिक मूवमेंट्स को कैप्चर करता है। इस रोबोडॉग का इनोवेशन ऑडियंस के एंटरटेनमेंट को इंक्रीज करना और प्लेयर्स के साथ इंटरेक्ट करने के लिए किया गया है। वहीं इस रोबोडॉग की प्राइसिंग की बात करें तो इसे देखने पर लगता है कि ये काफी ज्यादा एक्सपेंसिव होगा, बट एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इस रोबोडॉग की कीमत सिर्फ 3 से 4 लाख